तो भाई केमी अच्छ पुणी थे मो नुआ वीडियो आपको स्वागत करुच्छी भाई। आज मु बहुत दिन पर मो पछपट देखी पार्थे आप रोलर गाड़ी मुझे चलैवाक आसटा ये मेसीन आज कम करी भाई। मो भाई जड़े गाड़ीटा चलाऊँगी से कौन आज आसनी ता बदल मुझे ये गाड़ीटा चलैबी। मो जेसीबी आउ जड़े चलाऊँ आउ जड़े भाईटा तो मुझे कौन रोलर गाड़ीटा चलैबी। बहुत दिन है मु प्राय कौन आगू 2 मास खंडे है गाड़ीटा मुझे छड़ीनी टिके के चलैनी बहुत दिन है। तो आज टे छड़ा चलैबा गाड़ीटा बहुत मजा लगे भाई गाड़ीटा। तो आपन वीडियोटा पूरा देखो आपको भी भल लगे भाई माने ए गाड़ीटा केमी चलुची आप देखिपारे। आज कौन भाई आम पानी पकई रास्तार कौन आम रोलिंगटा करूँ कादो रोलिंग करूँ आज। तो आप वीडियोटा देखो आम केमी कम कर आप देखिपारे आ जानीपारे। तो चलो फटाफट ए गाड़ीटा स्टार्ट करवा आउ कौन एटू 2 किलोमीटर दूर नेबाक पड़ो भाई गाड़ीटा आमको। तो मुझे से नेबी से कौन कम हम आमर गाड़ीटा देख एमती भाई आम रोलर गाड़ीटा एमती अच्छी वाइब्रेशन रोलर बोली आम डाकू। एटा हूँ एस्कॉर्ट कंपनी भाई रोलर गाड़ी एटा भाई। एटा एटा देखुस एटा भाई 10 दिन तले कौन टायरटा ब्लास्ट हो जाता माने पूरा फाटी जाता आ नुआ टायरटा लगाई एपटे। तो गाड़ी फास्ट आम कौन इंजिन ऑयल चेक करवा। तो ये हूँ देख इंजिन ऑयल गेज ये गाड़ी लगेदेवा इंजिन ऑयल ठीक अच्छी। तो भाई मो पागे देखिपारे ये जाऊँगी चाबी से गाड़ी चाबी गाड़ीटा। तो आम कौन ना गाड़ी ऊपर चढ़ा गाड़ीटा स्टार्ट करवा आउ ये नेबा धरिकी। भाई गाड़ीर सीट पूरा खराब अवस्था पूरा खराब हो जाए कि ना माने मूसा खाइला बेला हो जाए भाई। देख सीटा केमती। तो भाई जीवा आम गाड़ीटा धरी भाई ये गाड़ीर चाबीटा देख केमी अच्छी भाई। यहाँ हूँ ट्रैक्टर चाबी एटा यार ओरिजिनल चाबी ना कहीं यार ओरिजिनल चाबीटा भाई खराब हो गला आउ कौन ना डुप्लिकेट चाबी लगाई यहाँ ट्रैक्टर चाबी लगाई ये गाड़ी में। जो ट्रैक्टर चाबी कहीं आणिक लगे स्टार्ट हो महिंद्रा ट्रैक्टर चाबी गाड़ीटा। तो एमती एटा आउ डीजेल टैंकटा यार अच्छी आउ गोटे चाबी अच्छी डीजेल टैंक पाई एटा किंतु यही चाबी लगाई ये। तो ऑन करवा गाड़ीटा ये देख भाई केमी अच्छी यार डीजेल मीटरटा आपको देखा जाऊँ कि ना कि डीजेल भी कम अच्छी आउ ये गुड़ा भाई देख आर स्विच गुड़ा केमी अच्छी देख। तो आम कौन ना स्टार्ट करा फटाफट आउ ये धरिकी जा गाड़ीटा। भाई गाड़ीटा न्यूट्रल रखा पड़ो ना स्टार्ट हेनी आप देखिपारे। देख जदि न्यूट्रल रही स्टार्ट हम जदि न्यूट्रल रही तो गाड़ी स्टार्ट हेनी से लगे कौन आमको फास्ट न्यूट्रल करा पड़ो तापर स्टार्ट मारिया पड़ो। तो स्टार्ट मारिया
तो फाइनाली भाई मुझे जगार पहुँच गली जोटी भाई मु कामटा आरंभ करी आपड़ देखिपे मो आगे भाई ये कौन ना पानी भिजेई रास्त आमर दुईटा ट्रैक्टर लगी पानी टांगी ट्रैक्टर दुटा लगी ये पानी कौन भिजेई यहाँ कौन ना कादो रोलिंग कर अच्छे ए तो मुझे पाखे पहुँच गली आने जाइए कौन ना दीटा पानी टांगी आने आउ डायरेक्ट कौन ना आम कादो रोलिंग करूँ ये तो आपड़ देखो आम केमी कादो रोलिंग कर भाई तो भाई से आसवे ताहले जाइए मो कामटा आरंभ करी से आसला पर्यंत आम ये अपेक्षा रहा से आसिले कामटा स्टार्ट करवा हिंदी गल कि शुणे आगे रखे पानी छाड़ सीधा मड़े पलैवा तो पानी सरले तापर सी लगेब है गाड़ी बंद करता बोले ए रहीता या पानी सरले तू आने सीना करू या पानी सरले आने सीना एट था आगे तोर कर तोर आगे सर पानी सेटा जी दूर गले गला तापर से लगे गुट तोर मड़ेदवा है लगा आगे पानी छाड़ू नरेंद्र मोदी चढ़े चढ़े तो भाई गाड़ी स्टार्ट करवा तो स्टार्ट करवा भाई ए गोटे टांकी पानी पूरा सरीगला भाई गाड़ीटा ए कौन ठिया कर रखीदेली आ गोटे टांकी आने आ गोटे टांकी कौन पानी छाड़ी मड़ेगा पड़ो तो आम ये पहुँचलु भाई एवं गाड़ीटा रही आ गोटे टांकी जो आने एटू कौन आगे ना पड़ो आम कामटा आगू लगा
तो भाई मुझे गाड़ीटा ये ठिया रखीदेली कहीं ये ना पानी भिजाई नाला साइड्रे तो से लगे कौन फास्ट पानीटा भिजेबार अच्छी ये आउ रोलिंग करार अच्छी तो से लगी मो गाड़ीटा बंद करदेली ये तो एबे खाइबा टाइम है तो आम खाईजु खाई सारिकी कौन ना आसिक आउ पुणी यहाँ मड़ेबार अच्छी भाई रोलिंग करार अच्छी तो भाई आपन को केमती लगला आम रोलिंग करवाटा जदि भाई वीडियोटा आपको भल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें भाई पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे बाय।